एक्सक्यूज, चाइल्ड लेबर इज चाइल्ड अब्यूज। अभी करनी है हमें पढ़ाई, मत करवाओ हमसे कमाई। फॉर अ बेटर नेशन स्टॉप चाइल्ड एक्सप्लॉयटेशन। बिल्डिंग आर बिल्ट ऑन बिग बिग हैंड, वर्क इज डन बाय टाइनी टाइनी हैंड्स। स्टॉप चाइल्ड लेबर। थैंक यू। सो नेक्स्ट परफॉर्मेंस इज बेस्ड ऑन चाइल्ड लेबर। एज अ स्टूडेंट्स इंट्रोड्यूस ऑल ऑफ यू अबाउट द नेक्स्ट परफॉर्मेंस। कमेटी की ओर से और होली मिशन कॉन्वेंट स्कूल की ओर से हार्दिक अभिनंदन। और मनोज दुखिया जी नारवा से, ये भी हमारे बीच अब मजदूर पहुंचे हैं, उनका भी यहाँ पहुंचने के लिए वेलकम। नाउ वी आर गोइंग आवर नेक्स्ट परफॉर्मेंस। यस वेडी मैन विपिन जैन और प्रदीप जिंदल जी पहुंच रहे हैं। पी एन जिंदल स्कूल मैनेजमेंट कमेटी के जो मेंबर हैं और यहाँ पर पहुंचने पर उनका पूरी कमेटी की ओर से और पूरे स्टाफ की ओर से So let's move to our next performance that is based on the Indian Army. Hello. Well, I Archana on the behalf of Holy Wisdom Convent School welcome you all on this annual function. Today I am here to speak some fascinating facts about Indian Army. Indian Army is home to some of the bravest men in the world. Indian Army is world's third largest and its soldiers are considered best in high altitude battles. Indian Army Guards, one of the most notorious international border. Northern border of India behaves like a battlefield all around the year. But thank the God and the Indian Army. No one deserves a title of hero more than a soldier. The brave men and the women of Indian Army sacrifice their lives and sacrifice their significant things. So, I want a big round of applause for Indian Army. And I would like to share some one short poem on the Indian Army. Nahi sirf jashan manana, nahi sirf jhande lehrana, yeh kaafi nahi hai watan par yaadon ko nahi bhulana, jo qurban hue unke lafzon ko badhana, khud ke liye nahi zindagi watan ke liye ludana. So let's please have a look to the next performance based on the Indian Army. Their families miss many huge things in their lives and precious moments with their family. Moreover, finance their life simply. So you can be with your friends and family and rest calmly during the evening. We should give them a big salute, the Indian Army. And the Indian Army is a real hero of the of our country, so we should salute them. A lot, and all of us now. The movie belongs to Pogat sister. Now I would like to say something about Pogat sister and their father Mahavir Singh Pogat. He was a father, trainer and the uncle of Pogat sister. The success of Pogat sister is only due to their father. They did not listen to the thinking of superior city people. So there is something to show the care of father for a daughter through the dance performance. Here we want to show a short game based on Pogat sister, so please have a look. There is a little effort by our students to entertain all of you by their act about the importance of education. Next performance, that is Bagban. बस ऐसी ही है, गिटाने बढ़ानी पड़े, उड़ा बढ़ानी पड़े, उड़ा गिटाने पड़े। परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं। अक्सर वो लोग खामोश रहते हैं जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं, जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं।
मिस्टर विकास सर मुझे चुटकुला याद आ रहा है, क्या सुनाइए? अभी मेरे पास वक्त है तो सिर्फ एक ही मिनट का चुटकुला है, तो प्लीज सुनना चाहेंगे आप? बोल रहे हो? हाँ जी, एक चुटकुला है, एक ही मिनट का है, तो थोड़ा सा एनर्जी भी दोबारा आ जाएगी अभी हमें रेडी होने में। आर यू रेडी? बिल्कुल ओके। चुटकुले का थोड़ा पोस्टपोन करते हैं, इस इवेंट के बाद आएगा। बहुत कम लोग जानते हैं स्वामी रामदेव हमारे राष्ट्रीय योग गुरु हैं, ये सबको पता है, पर कैसे बने वो मैं आज आपको बताता हूँ। स्वामी रामदेव एक निमन जाति यानी एससी से बिलोंग करते थे। उन्हें स्कूल में जाने की परमिशन नहीं थी, वे स्कूल में अलाउड नहीं थे। जब उन्हें बचपन में कैंसर हुई, उनके कैंसर का इलाज उन्हें डॉक्टर ने लिख के दिया, पर बहुत कम लोग जो उस टाइम पढ़े लिखे हुए थे तो उनके कैंसर का इलाज कोई पढ़ नहीं पाया। उसके बाद जब वे अपने पिताजी के साथ स्कूल गए तो उनके निमन जाति होने के कारण उन्हें स्कूल से भी बाहर भेज दिया गया। उसके बाद उनकी जीवन पे बनाई थी, तो उन्होंने सोचा कि मैं खुद पढ़ूंगा और मैं खुद अपना इलाज करूंगा। पर जब उन्हें स्कूल में ही जाने दिया, वे छिप छिप के पढ़ने लगे। वे कभी पेड़ों पर चढ़ जाते, कभी झाड़ू लेकर स्कूल में चले जाते। जब उनके घर वालों को ये पता लगा, उन्हें बहुत पीटा गया। फिर वे निराश होकर एक दिन गांव में घूम रहे थे। उन्होंने देखा कि कलेक्टर का बेटा तालाब में गिर रहा था। उन्होंने कलेक्टर के बेटे को भाग के बचाया। उसके बाद जब कलेक्टर ने उसको देखा तो उन्होंने बोला कि तू जो भी मांग मैं तुझे दूंगा। तो स्वामी रामदेव ने कहा कि मुझे शिक्षित का अधिकार चाहिए, मुझे शिक्षित होना है। ये बात सुन के कलेक्टर की आंखों में आंसू आ गया और उन्होंने उस दिन से ये रूल जो है निष्कासित कर दिया कि ऐसी कास्ट को स्कूल में नहीं जाने दिया जाएगा। आज वही एक कारण है स्वामी रामदेव, जिनके कारण हर जात का बच्चा पढ़ लिख सकता है। तो मैं आप सबसे विनती करती हूँ कि आप जिनको भी जानते हैं जो शिक्षित नहीं है, उन्हें शिक्षा के बारे में बताएं और उन्हें बताएं कि शिक्षा कितनी जरूरी है। जैसे कि आपने इस एक्ट में देखा, बाबूलाल को कितनी मुश्किलें उठानी पड़ी एक पत्र को पढ़ाने के लिए। मैं नहीं चाहती कि हमारे देश में भी कुछ ऐसा हो। धन्यवाद। Hey friend, what is this dance called mine? Well, this type of dance is new to me, yet I am eager to witness it. Well, my dear friend, it is a dance to make everyone around happy. It is a sort of funny dance. Mine is a part of our culture heritage. It is a theatrical technique of suggesting action, character or emotions without using only gestures, expression and movement. So comes, let's witness the wonder of dance. So let's welcome the funny mime dance.